सब्सक्राइब करने के बाद घंटा बजाएं ताकि आप दूसरा अपडेट घंटा भी मिस ना कर पाएं। हो दिन रात कीता जी ने एक मेरे ਲਈ पल भी ना बैठा जेड़ा टिक मेरे ਲਈ किन्ने एहसान मेरे सिर ते सोच सोच अखों हंझू चो गया बापू तेरे करके ना पैरा पिख लो गया।